بالله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله العظيم معزز علماء کرام, محترم عزیز دوست اور بزرگو, آج ہم نے اپنے آپ کو اللہ والوں کی صحبت سے دور کر لیا, جس کے نتیجے میں آج ہمارے دل کے اندر سیاہی بڑھتی جا رہی ہے اور نفس مضبوط ہوتا جا رہا ہے اور شیطان کا یہ معین اور مددگار بن کر اللہ کی نگاہ سے ہم کو گرانے کا ذریعہ بن جاتا ہے. حق تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب اور مقبول بندے جو دنیا میں موجود ہیں, حق تبارک و تعالیٰ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما کر ان کو صحت اور عافیت کے ساتھ ہمارے سر پر باقی رکھے, تو ان اللہ والوں کی قدر کرنی چاہیے اور ان کی مجالس میں شرکت کرنی چاہیے تاکہ ان کی صحبت میں بیٹھ کر ہمارے اندر کچھ نہ کچھ تبدیلی آئے اور روحانی ترقی کا ذریعہ بن جائے. آج بزرگوں کی صحبت نہ ملنے کی وجہ سے آج حال یہ ہو گیا کہ ایک ماں باپ جو بچے کو بچپن سے پالتے ہیں اور اپنی سونے کی جگہ چاہے مختصر ہو لیکن بچے کی جھولی کا انتظام, بچے کا سونے کا انتظام ماں باپ پہلے کر لیا کرتے ہیں. ماں سے کبھی پوچھے تو صحیح کہ میری ماں, جب میں چھوٹا تھا تو نے مجھے کس طریقے سے پالا, تو نے مجھے کس طریقے سے رکھا. ماں جواب میں کہے گی کہ بیٹا میرا حق تھا میں نے کر دیا. آج بچہ اپنا حق بھول گیا کہ میری ماں کے میرے اوپر ڈھیر سارے احسانات اور ڈھیر ساری جو ہیں ان کی قربانیاں, جس کے صدقے طفیل میری تربیت کو پروان چڑھا اور میری زندگی کے اندر جو ترقی ہوئی یہ ان کی دعاؤں کی برکت سے ہوئی. بچہ آج وہ بھول کر اپنے ماں باپ کو جوانی کے جوش میں آ کر جو چاہا اپنے منہ سے بول دیا, جس طرح سے چاہا اس طرح سے سلوک کر لیا, جب چاہا ماں کو ڈانٹ دیا, باپ کو برا بھلا کہہ دیا. اور آج جو ہے ہم سب اپنے معاشرے میں دیکھ رہے ہیں کہ ایک ماں جس کا نام امی, جس کو جو ہے ابو کہا جاتا ہے, امی یا ابا کہا جاتا ہے, آج ہم نے اس کا نام بھی بگاڑ دیا. ادب کے ساتھ نام لینا بھی آج ہم گوارا نہیں کرتے. اپنے دوست اور احباب کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں تو اپنی ماں کا تذکرہ آتا ہے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ میری بڈھی نے یہ کہا اور میرے بڈھے نے یہ کہا. تو یہ کتنے جو ہے خطرناک الفاظ ہیں کہ جس ماں باپ کے ڈھیر سارے احسانات ہیں آج ان کا نام ادب سے لینا
ये भी जो है औलाद गवारा नहीं करती। कभी जो है माँ से पूछे तो सही कि मेरी माँ तू जो है रोटी पकाती थी और मेरे रोने की आवाज़ सुनती थी, तू अपना गैस बंद कर कर पहले मेरी तरफ आती और मुझे जो है दूध का तकाजा होता तू दूध पिलाती, अगर मैंने पेशाब कर दी होती तू मुझे जो है पेशाब से पाक साफ करती और फिर जाकर जो है अपने काम में लग जाती। मैंने कभी अपनी माँ से पूछा भी नहीं और मैं जो है अब देख रहा हूँ कि एक माँ अपने बच्चों के साथ कैसा सलूक करती है। मिसाल के तौर पर माजी करीब का एक वाकया है कि एक माँ अपने जो है बच्चे के साथ घर के अंदर बैठी हुई थी, बच्चा जो है बेचैनी की वजह से घर से बाहर निकला, इतने में उस बच्चे ने देखा कि एक आदमी मोबाइल पर बात करता हुआ, उसके साथ एक छोटा सा बच्चा है जिसके हाथ में नाश्ते की कोई चीज़ है। वो बच्ची जो है भूखी थी, उसने जो है अपना हाथ आगे बढ़ाया, बच्चा जो है बच्चा होता है वो बच्चा जो है वो प्लेट लेकर उस लड़की के पास बैठ गया जिसके बाल बिखरे हुए, जिसके नाकों से पानी बाहर आया हुआ और इसके ऊपर जो है मक्खियों का झुंड घूम रहा था। लड़का जो है उसके साथ बैठ गया और वो बच्ची जो है उसमें से खाने लगी और वो बच्चा भी उसमें से खा रहा था। इतने में इसके बाप के मोबाइल पर बातचीत ख़त्म हुई तो देखा कि मेरा बेटा इस तरह की लड़की के साथ बैठा हुआ है। बाप ने अपने बेटे को डांटा और कहा कि बेटा ऐसे भिखारी के साथ तू खाने के लिए बैठ गया, अब ये प्लेट पर तुझे हाथ लगाने नहीं दूंगा। उसके बाद जो है उस बच्ची को बुरा भला कहना शुरू किया कि तेरी माँ ने तुझे कोई अदब सिखलाया या नहीं सिखलाया, तेरे बाप ने कोई तौर और तरीक तुझे बतलाया या नहीं बतलाया, तू किस तरीके से मेरे बच्चे की प्लेट में से खाने लगी। अंदर से जब माँ ने सुना कि मेरी बच्ची को कोई डांट रहा है तो वो बाहर की तरफ आई और कहने लगी कि मेरे भाई मेरी बच्ची से गलती हो गई, आप उसको माफ़ कर दीजिए। हकीकत ये है कि मैं रोज़ाना लोगों के घरों का काम करने जाती हूँ और वहाँ से मुझे कुछ खाना मिल जाता है तो मैं और मेरी बच्ची और मेरा शोहर खा लेते हैं। मेरे शोहर को टीबी की बीमारी, आज जो है 2 दिन से वो बहुत ज़्यादा बीमार, जिसकी वजह से मैं काम पर न जा सकी और काम पर न जा सकने की वजह से आज कहीं से खाना नहीं आया, इसलिए जो है मेरी बच्ची 2 दिन से भूखी है। भूख की वजह से उसने तुम्हारे बच्चे की प्लेट की तरफ ललचाई हुई नज़र से देखा, मेरी बच्ची की ये गलती हो गई, आप उसको माफ़ कर दीजिए। लेकिन वो इतना जो है दौलत के नशे में था कि उस औरत को बुरा भला कहना शुरू किया। खैर, बच्ची के सामने से वो प्लेट उठाई और बाप ने जो है अपने बेटे से कहा इसमें से तुझे खाना नहीं, दूसरी प्लेट तुमको दिला दूंगा, ये कहकर सामने कचरा पेटी में वो प्लेट डाल दी। अगर जो है वो बच्ची को खाने देता तो उसको जो है थोड़ा सा सहारा मिल जाता, लेकिन ये दौलत का नशा, अल्लाह जो है हम सब की हिफाजत फरमाए। जब बुज़ुर्गों की सोहबत नहीं मिलती तो इस तरह के जो है आसार जाहिर होते हैं, जिसको उजब और तकब्बुर से जो है ताबीर किया जाता है। वो आदमी ने प्लेट अपने बेटे के हाथ से ली और कचरे के अंदर जो है डाल दी। वो बेटी जो बिचारी भूखी थी, वो बच्ची जो 2 दिन से भूखी थी, अपनी माँ को हाथ से इशारा कर कर कहने लगी कि अम्मी जान देखो वहाँ उन्होंने डाल दिया, अब मुझे वहाँ ले चल ताकि मैं वहाँ बैठकर खा लूँ और मेरे पेट को सहारा मिल जाए। छोटी सी बच्ची अपने अल्फाज तो बोल नहीं सकती थी, लेकिन उसकी हालत ये बतला रही थी कि ये भूख से बहुत बेताब और बेचैन और परेशान है। माँ ने इसकी बेताबी और परेशानी को देखा तो अपनी बच्ची के साथ साथ उस कचरा पेटी के अंदर कचरा पेटी तक गई और वो प्लेट जो गिरी हुई थी उसको साफ कर कर अपनी बच्ची के सामने रखा। बच्ची ने अभी मुंह में डाला, इतने में जो है उस आदमी ने देखा कि ये कचरा पेटी में से भी खा रही है, फिर से दौड़ता हुआ आया और जो है वो प्लेट वो बच्ची के सामने से उठाई और उसकी माँ को कहने लगा अभी तुमको समझाया और अभी तुमने वापस वही हरकत की, तुम नीचड़े, तुम ऐसे, तुम वैसे, जो आया वो बोलने लगा। वो औरत कहने लगी मेरे भाई
तुमने इसको कचरा पेटी में डाल दिया, मैंने जो है उसको साफ कर कर अपनी बेटी को दिया ताकि इसके पेट को सहारा मिल जाए। वो कहने लगा कि जो है मैंने तुम्हारी बेटी के लिए नहीं फेंका। वो कहने लगी कि अगर जो है कोई जान अगर मेरी बेटी ना खाती, कोई जानवर आकर खा जाता, जानवर के खाने से तो बेहतर है कि एक इंसान के पेट में जा रहा है। दौलत के नशे में उसने जो है वापस वो प्लेट उठाई और कहने लगा कि तुम्हारे से बेहतर तो नऊज़ु बिल्ला जानवर हैं, मैंने जानवरों के लिए डाला है, तुम्हारे लिए नहीं डाला। वो माँ जो है अपनी बच्ची की तरफ देख रही थी और माँ की ममता छलक रही थी और माँ की आँखों से जारो कतार आंसू के कतरे टपक रहे थे। वो बच्ची अपनी माँ के रोने को देख रही है और अपने छोटे छोटे हाथ अपनी माँ की आँख की तरफ उठाकर माँ के आंसुओं को पूछने की कोशिश कर रही है। वो आदमी जो है वहाँ से चला गया। उसके बाद जो है जिसने ये वाकया बयान किया उन्होंने लिखा है कि हक तबारक व ताला ने उसको सज़ा ये दी उस आदमी को कि जब तक वो इसके जो है सर में ऐसी बीमारी पैदा कर दी कि जब तक जो है ये सड़ा हुआ खाना नहीं खाता, वहाँ तक जो है अच्छा खाना खा ही नहीं सकता था, बस सड़ा हुआ खाना ही इसको चलता था। ये जो है लोगों के पास बैठता, लोग कहते कि ये उम्दा खाना खाओ, लेकिन इसके हलक में नीचे नहीं उतरता। उसको जो है बासी खाना, सड़ा हुआ खाना जब दिया जाता तो उसमें से खाता। अल्लाह जो है जालिम को पसंद नहीं करते। अल्लाह ने जो है यही इसकी पकड़ कर ली और नेमतों से महरूम कर दिया और जो है खराब खाने और जो खाना फेंकने के लायक हो वो खाने के लिए इसको मजबूर कर दिया। अब आगे चलकर ये वाकया बयान करने वाले लिखते हैं कि ये आदमी और कोई नहीं था, ये लड़की का सगा चचा था। आज चचा होने की वजह से इसको अपनी भतीजे पर रहम खाना चाहिए, रिश्तेदारी का हक था उसको अदा करना चाहिए था, वो तो दूर की बात रही, बल्कि बच्ची के सामने से वो खाना उठाकर फेंक दिया। अल्लाह ने जो है इसका अंजाम ये किया। तो खैर, एक माँ अपने बच्चे के लिए भीख तक मांग लेती है, अपने बच्चे के लिए लोगों के दरवाजे पर जाकर लोगों के बर्तनों को भी साफ कर दिया करती है, अपने बच्चों की ईद अच्छी हो जाए इसके लिए लोगों के कपड़े भी धो दिया करती है कि मेरा बच्चा जो है ईद के दिन बेचैन और परेशान न हो। तो मेरे अजीज दोस्त और बुजुर्गों, माँ की कुर्बानियों को हम जितना भी याद करें कम है। कम से कम जो है दिल की आंख से इसको जो है देखना चाहिए कि जब मेरी माँ ने इतना किया, मैं अपनी माँ के लिए क्या कर सकता हूँ। एक अल्लाह वाले से किसी ने पूछा, जब उन्होंने अपनी माँ को अपने कंधे पर बिठा कर हज करवाया, और हज की अंदर हम सब जानते हैं कि मीना जाना, मुजदलिफा, अरफा, तवाफ़ ज़ियारत, ये तमाम अरकान जो गए हैं वो जानते हैं, और जो नहीं गए अल्लाह ताला हम सब को बार बार वहाँ की हाज़िरी नसीब फरमाए, तो जानते हैं कितनी मेहनत और कितनी मशक्क़त वाला हज होता है। अब तो अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी काफ़ी आसानी हो गई। ये जो वाकया है ये पहले ज़माने का कि इन्होंने पैदल अपनी माँ को मीना तक लेकर गए कंधे पर उठाकर, वहाँ से जो है वहाँ से अरफात, वहाँ से मुजदलिफा, फिर वहाँ से मीना, फिर शैतान को कंकरी मानना, ये सारे अरकान जो है अपनी माँ को अपने कंधे पर बिठा कर अदा करवाए। तो किसी ने कहा कि तुमने तो तुम्हारी माँ का हक अदा कर दिया। वो अल्लाह वाले कहने लगे, नहीं, अभी तक मेरी माँ का हक अदा नहीं हुआ। जिस वक्त मैं अपनी माँ के पेट से बाहर आ रहा था उस वक्त मेरी माँ ने जो एक आह निकाली थी उस एक आह का भी अभी तक मैंने हक अदा नहीं किया। तो माँ जो है वो चीज़ है, माँ की हाथ अगर दुआ के लिए उठ जाए, हक तबर रक उताला अपनी माँ की ममता की लाज रखते हैं, उसकी दुआ को कबूल करते हैं। जो भी दुआ माँ बच्चे के हक में करती है, माँ कभी बददुआ तो नहीं करती, चाहे जितनी भी जो है बच्चा उसको परेशान करे, जितना भी तंग करे, लेकिन फिर भी माँ अपने बच्चों के लिए यही कहती है कि नहीं, मेरे बेटे की रोज़ी में बरकत हो जाए, मेरे बेटे का घर हो जाए, मेरी बेटी का घर हो जाए, मेरे बेटे की तमाम परेशानियाँ दूर हो जाए, मेरे बेटे की बीमारियों से उसको शिफा मिल जाए। माँ बाप का दिल अल्लाह ने इतना नरम रखा कि चाहे बच्चा जितना भी तंग करे, माँ कभी उसके लिए बद्दुआ नहीं कहती। इसी तरह से एक अल्लाह वाले ने लिखा
कि मैंने जो है हज के मौके पर एक आदमी को देखा कि मकाम इब्राहिम पर खड़े रहकर ये दुआ कर रहा था, ए अल्लाह मेरे हज को कबूल फरमा, तो गैब से आवाज़ आ रही थी कि तुम्हारा हज कबूल नहीं हुआ। मैंने भी वो आवाज़ सुनी, मैंने उस आदमी से कहा कि भाई मैंने ये आवाज़ सुनी, उसने कहा तुमने सही सुना, मैंने अभी तक 7 हज किए और 7 हज के बाद जब भी यहाँ दुआ के लिए खड़ा हुआ तो यही जवाब मुझे आता है। वो अल्लाह वाले थे, दिल की आँख वाले थे, तो उन्होंने जो है उसको बिठाया और कहा कि मुझे जो है अपनी कारगुजारी सुनाओ। वो कहने लगा कि मैं हिंदुस्तान का रहने वाला, वहाँ से जो है मेरी रोज़ी में तकलीफ़ थी, मेरी माँ मेरे लिए दुआ करती थी, अल्लाह का करना कि सऊदी के लिए मेरा जो है काम मुझे मिल गया और यहाँ जो है रहने के लिए और जो है रहने के लिए तमाम इंतज़ाम भी अल्लाह ने कर दिए, जिसकी बरकत से मैं अपनी बीवी को लेकर यहाँ आ गया और अपनी बीवी के साथ यहाँ रहता हूँ और जो है हज हर साल करता हूँ और जो अल्लाह तौफीक देता है उम्रे भी करता हूँ और तवाब भी करता हूँ। वो बुज़ुर्ग कहने लगे, जब तुम अपनी बीवी को लेकर मक्कतुल मुकर्रमा आ रहे थे, क्या तुम्हारी माँ ने उस वक्त कोई दुआ की थी या तुमको कोई नसीहत की थी? वो बेटा कहने लगा कि हाँ, मेरी माँ ने एक नसीहत की थी कि बेटा तुझे जो है छोड़ना ये दिल गवारा नहीं करता, रोज़ाना तुझे देखती थी मेरे दिल को ठंडक पहुंचती थी, अब तू चूँकि रोज़ी के मामले में परेशान है और तेरे लिए दुआ भी करती हूँ, अब अल्लाह ने तेरे लिए दरवाज़ा खोला और मक्कतुल मुकर्रमा जैसी जगह मिली तो तेरी माँ तुझे ना भी नहीं कह सकती। लेकिन प्यारे बेटे, ऐसा करना, कभी कभी जो है अपनी माँ को मिलने के लिए आ जाया करना ताकि तुम्हारी माँ को तुम्हारा चेहरा देखकर सुकून हो जाए। मैंने अपनी माँ से वादा किया था। वो अल्लाह वाले कहने लगे, क्या जब से तुम आए हो उस वक्त से लेकर अभी तक अपनी माँ के पास गए? उसने कहा कि नहीं, अभी तक मैं नहीं गया। तो उन्होंने कहा, बस ये माँ की जो है, माँ ने जो नसीहत की थी तुमने उस पर अमल नहीं किया, इसलिए वहाँ से ला लब्बैक की आवाज़ आ रही है, तुम अभी जाओ और अपनी माँ से मिलकर आओ। वो कहता है कि मेरे दिल पर बात असर कर गई, मैं सीधा जो है अपनी बीवी के पास पहुँचा और कहा कि मेरी पेटी तैयार करो, मैं हिंदुस्तान जा रहा हूँ, अपनी माँ को मिलकर मैं आता हूँ। उसने मुझे इजाज़त दे दी और मैं जो है जब हिंदुस्तान पहुँचा और अपने इलाके में जब पहुँचा और मैंने गाँव को देखा बदली हुई शक्ल में, मैं अपने घर तक जो है किसी भी तरह से जो है पहुंच गया। मेरी माँ के हाथ उस वक्त जो है दुआ के लिए उठे हुए थे, मेरी माँ की आँखों की रोशनी भी कम हो गई थी, मैं पलंग के पास चुपके से बैठ गया और सुनने लगा कि मेरी माँ क्या दुआ करती है। मेरी माँ दुआ में ये अल्फाज कह रही थी, ए अल्लाह मेरे बेटे को खैरियत से रखना और उसको एक मरतबा मेरी मुलाकात के लिए आ जाए, ऐसे फैसले फरमा। जब मैंने ये अल्फाज सुने, अपनी माँ का जो है पेशानी पर मोहब्बत से बोसा दिया और कहा कि मेरी माँ में आ गया। मेरी माँ ने मुझे कहा कि बेटा, तेरा अब्बा जो है तेरे लिए बेचैन थे, वो दुनिया से चले गए, मेरा आखिरी वक्त, अच्छा हुआ तू आ गया कि माँ के जनाजे को कंधा देगा, माँ को कफन पहनाएगा। मैं अपनी माँ की अल्फाज सुनकर जारो कतार रोने लगा और कहने लगा, मेरी माँ अगर तू चली गई हमारे लिए दुआ का दरवाज़ा बंद हो जाएगा, मेरी माँ मुझसे गलती हो गई, मैंने वादा किया था कि मैं तुझसे मिलने के लिए आऊँगा लेकिन मुझसे गलती हो गई, मैं इतने सालों के बाद आया। मेरी माँ ने मोहब्बत से मेरे सर पर हाथ फेरा और कहने लगी, बेटा कोई बात नहीं, बच्चे हो तुम, नादान हो, गलती तो हो ही जाती है, तुम्हारी माँ ने तो तुमको कब से माफ़ कर दिया। वो लड़का कहता है कि एक दो दिन मैं अपनी माँ के साथ रहा, इतने में मेरी माँ का भी इंतकाल हो गया। खैर, ये माँ की तजहीज और तकफीन के बाद जब वापस मक्कतुल मुकर्रमा आया और हज के लिए जो है एहराम बांधा और हज करने के बाद फिर मकाम इब्राहिम पर खड़े रहकर दुआ की, ए अल्लाह मेरा हज कबूल फरमा, उस वक्त जवाब आया, हाँ हाँ ए बंदे हमने तेरा हज कबूल कर लिया। तो माँ की दुआ, माँ की बेचैनी, ये जो है औलाद को कहाँ तक ले जाती है। आज औलाद बड़ी हो गई, आज औलाद जो है वही माँ बाप को अपने घर से धक्का देती है कि तुम्हारे लिए हमारे घर में जगह नहीं, बीवी की बात सुनी शोहर ने, कच्ची पक्की बातें सुनी और जो है उसके बाद अपनी माँ को बुरा भला कहने लगा।
हक तबारक व ताला ने हम सबको दो कान दिए, एक दाहिनी तरफ दिया एक बाईं तरफ दिया, गोया इस तरफ इशारा कर दिया कि एक कान से अपनी माँ की सुने, एक कान से अपनी बीवी की सुने, दरमियान में दिमाग रखा कि अब इसमें सोचो कि किस तरह की बात करूँ जिससे जो है मेरी माँ में और मेरी बीवी में जोड़ हो जाए, ना इत्तिफाकी ना हो। उसके बाद सबसे नीचे जो है जबान रखी। लेकिन आज जो है हम कान में बात आते ही दिमाग से सोचना तो दूर की बात रही, सबसे जल्दी जो है जबान चलाना शुरू कर देते हैं। कभी वो जो है माँ के ख़िलाफ़ होती है, कभी वो बीवी के ख़िलाफ़ होती है। अगर जो है माँ के ख़िलाफ़ हमने अल्फाज बोल दिए और बीवी की बात को जो है सुनी, उसकी कोई तहकीक नहीं की, बस जो है फ़ौरन बेडरूम में आए और अपनी माँ से कहा चलो निकलो, अब तुम्हारे लिए मेरे घर में जगह नहीं, माँ ऐसी हालत में भी कुछ बोलती नहीं बल्कि यूँ कहती है कि बेटा मेरी वजह से तुमको तकलीफ़ होती है तो मैं घर छोड़ने के लिए तैयार हूँ, गर्मी का ज़माना हो, ठंडी का ज़माना हो, बारिश का ज़माना हो। माँ कभी अपने बच्चे को ये नहीं कहती कि एक रात तो मुझे रहने दे, आइंदा कल मैं अपने भाई के यहाँ चली जाऊँगी, अपनी बहन के यहाँ चली जाऊँगी। माँ ये अल्फाज नहीं कहती बल्कि फ़ौरन जो है बुरखा हाथ में लेती है और जाते जाते माँ के ये अल्फाज होते हैं, बेटा मेरी वजह से तुमको तकलीफ़ हुई, मुझे माफ़ कर देना। बेटा उस वक्त भी सोचता नहीं कि आज मैं अपनी माँ को घर से बाहर निकाल रहा हूँ, कल मेरी औलाद कहीं मुझे घर से बाहर ना निकाल दे और मुझे भी जो है फुटपाथ पर और बाहर रहने की नौबत ना आ जाए। तो ये जवानी के जोश में बच्चा जो है ये सोचता नहीं, बल्कि वो माँ बाप जिन्होंने इसको जो है पाला, आज वो माँ बाप को रखने के लिए बच्चे बारी मुकर्रर करते हैं कि आज अम्मी तुम वहाँ रहना, एक हफ्ता तुम वहाँ रहना, एक हफ्ता यहाँ रहना। अच्छी चीज़ है, सारे बच्चों को खिदमत का मौका मिले, लेकिन जब माँ का बुढ़ापा, बिचारी इधर से उधर जा नहीं सकती, फौरन जो है लड़का कहता है कि अम्मी तुम्हारे 7 दिन पूरे हो गए, अब जाओ तुम भाई के यहाँ। बिचारी वो माँ जिसको चलने की ताकत और हिम्मत नहीं, वो जो है दबे पांव आहिस्ता आहिस्ता खड़ी होती है और अपने बड़े बेटे को फ़ोन कर कहती है बेटा मुझे यहाँ से ले जाओ। बड़े बेटे के यहाँ 8 दिन पूरे हुए कि बड़ा बेटा कहता है अम्मी तुम्हारा टाइम पूरा हुआ, अब जाओ छोटे भाई के यहाँ। बेचारी माँ जिसके अंदर चलने की हिम्मत नहीं फिर खड़ी होती है और छोटे बेटे को फ़ोन करती है कि बेटा मुझे यहाँ से ले जाओ। आज हम माँ को इधर उधर कर रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हमारी औलाद हमको इधर उधर करे और हम जो है दर बदर की जो है ठोकरें खाएं। माँ बाप वो कीमती चीज़ है जिसको बच्चे ने समझा नहीं। अगर आज जो है सोने की एक ईंट ये कहा जाए कि तुम अपने घर में रखो तो बच्चा जो है खुश हो जाएगा और कहेगा कि ओहो मुझे सोने की ईंट मिल गई। सोने की ईंट की कोई कदर और कीमत नहीं जो कदर और कीमत अल्लाह ने माँ बाप की रखी है। पता चल जाए कि माँ कितनी कीमती चीज़ है, जैसा कि हदीस शरीफ में फरमाया माँ के कदमों के नीचे जन्नत है और बाप जो है जन्नत का दरवाज़ा है। बड़े मुबारक बाद हैं, मुबारकबादी के लायक है वो औलाद जिन्होंने अपनी माँ की और अपने बाप की कीमत को समझा और अपने घर में उनको रहने के लिए जगह दे दी। अल्लाह इनकी दुआ की बरकत से हमारे घरों को वसी करेगा, हमारे घरों के अंदर बरकतें देगा। हम अपनी माँ की आज जितनी बातों को बर्दाश्त करेंगे उतना ही जो है हमारी औलाद हमारा बर्दाश्त करेगी। रहा मसला बहू का, तो बहू के ज़िम्मे जो है ये सास ससुर की खिदमत नहीं, सास ससुर की खिदमत ये शोहर के ज़िम्मे है। वो अपनी माँ की खिदमत करे, वो अपने बाप की खिदमत करे। माँ के लिए जो है अगर कोई खिदमत करने वाला ना हो, बहू से ना हो सकता हो, तो शोहर के ज़िम्मे है कि नौकरानी रखे अपनी माँ के लिए, जो उसकी खिदमत करे। ये शरीयत ने जो है शोहर के लिए रखा कि तुम जो है अपनी माँ की और अपने बाप की खिदमत करो, बहू के ज़िम्मे ये खिदमत नहीं। अगर बहू करती है तो ये शोहर पर एहसान कर रही है और एहसान करने वाले को अल्लाह पसंद करते हैं। इंशाल्लाह आइंदा कल इस सिलसिले में जो है कुछ बातें और भी अर्ज़ करनी है। हक तबारक व ताला मुझे हम सब को इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक व तबारक इस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله نحن نستغفرك ونتوب إليك ونصلي على رسوله النبي الكريم।
ऐ अल्लाह हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा दीजिए, हमारे कसूर और कोताहियों को दरगुजर फरमा दीजिए, आपकी मर्जियात पर ज़्यादा से ज़्यादा चलाकर आपकी नामर्जियात से हमारी पूरी पूरी हिफाजत फरमा लीजिए। प्यारे आका मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक एक तरीके की मोहब्बत और अजमत हमारे दिलों में उतार कर ज़िंदगी के हर हर शोबे में जारी करने और अपनाने की हमको सआदत और तौफीक नसीब फरमा दीजिए। मौलाए करीम, ये माह मुबारक बड़ी तेज़ी के साथ गुज़र रहा है, मौलाए करीम कहीं ऐसा ना हो कि ये माह मुबारक गुज़र जाए और हमारी मगफिरत ना हुई हो। मौलाए करीम हम सब की मगफिरत का फ़ैसला फरमा दीजिए, हमारे अहलो अयाल की, हमारे रिश्तेदारों की, पूरी उम्मत मुस्लिमा की मगफिरत का फ़ैसला फरमा दीजिए। मौलाए करीम हमको, हमारे अहलो अयाल को, हमारे रिश्तेदारों को, पूरी उम्मत मुस्लिमा को खूब सेहत, आफियत, ताकत, कुव्वत, तंदरुस्ती, दुनिया और आखिरत की भलाइयों से मालामाल फरमा दीजिए। मौलाए करीम हमारे बच्चे और बच्चियों की शिफा आप ही के हाथ में है, हमारी शिफा आप ही के हाथ में है। मौलाए करीम अपने ख़जाने से सारे बीमारों को शिफा अता फरमा दीजिए। मौलाए करीम मकरूज़ों के कर्ज़ों की गैर से अदायगी की शक्लें और सूरतें पैदा फरमा दीजिए, कैदोबंद में महबूसों को रिहाई नसीब फरमा दीजिए, मुकदमात में माखूजों को बरात नसीब फरमा दीजिए, जो जिस परेशानी में गिरफ्तार है उससे उसको नजात अता फरमा दीजिए, हम सब को हरमैन शरीफेन की बार बार मकबूल हाजिरी नसीब फरमा दीजिए, जिन्होंने दुआ के लिए कहा, लिखा या जिनका हम पर हक है सबकी जायज़ और नेक तमन्नाएं पूरी फरमा दीजिए, जिन मोहसिनों ने हम पर एहसान किए, जिस भी लाइन से हमारी खिदमतें और मददें की, जिन्होंने मोहब्बत की निगाह से देखा, मौलाए करीम सबको दुनिया और आखिरत में बेहतर बदला अता फरमा दीजिए, हम में आपस में इत्तिफाक, जोड़, मोहब्बत नसीब फरमा दीजिए, एक दूसरे की खिदमत और हमदर्दी का जज्बा हमको नसीब फरमा दीजिए। मौलाए करीम हमारी ज़ात से किसी को तकलीफ ना हो, इस तरीके से ज़िंदगी गुजारने वाला बना दीजिए, कोई हमको परेशान करे, तकलीफ़ पहुँचाए, हम उसको माफ़ कर दिया करें। मौलाए करीम ऐसा सबर करने वाला बना दीजिए। मौलाए करीम जितने फितीन और शरीर किस्म के लोग जो हमारे पीछे पड़े हुए हैं, मौलाए करीम हम सबको आपके हवाले करते हैं, आप बेहतरीन बदला लेने वाले हैं। मौलाए करीम आज तक आपसे मांग कर कभी महरूम नहीं हुए, अभी भी और आइंदा भी महरूम न फरमाइए। اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله